कमाल है हजरत। बोट को देखे ना किस तरह पानी के साथ मस्तियाँ कर रही है। क्या खूबसूरत मनाज़िर है यार। रुलते गए लेकिन चस बड़ी आई है। दो बंदे जा रहे थे ना नयागरा फॉल्स देखने के लिए, पीछे खड़े थे दो और उन्होंने कहा ये गिरेगा, उसने कहा नहीं गिरेगा, तो इसलिए इसका नाम रखा गया है नयागरा। भाई इस तरफ जो है हम खड़े हैं यूएसए में और उस तरफ सारा कनाडा आप देख रहे हैं। वालेकुम सलाम शेख, जहाज आ गया आपका? जहाज मेरा नहीं आया, मुझसे आप हमें छोड़ के चले गए। अच्छा ये भी मेरे इंतजार में खड़ी थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम टू न्यू व्लॉग फ्रॉम न्यूयॉर्क टू बफलो। नयागरा फॉल्स के लिए हम जा रहे हैं। मैं हूं ज़ुबैर रियाज़ मदीना मुनव्वरा से। सबसे पहले दरूद सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला नबीना व हबीबिना मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे साथ इस सफ़र में जो है मुफ्ती फरहान साहब भी हमारे साथी हैं। जस्ट फ़्लाइट से बोर्डिंग से जो है ना 3 मिनट रहते हैं और हम बड़ी मुश्किल से पहुँचे। हम फजर की नमाज़ पढ़ के निकले थे। ये 7:40 है, जस्ट अभी हम पहुँचे। मुफ्ती साहब कॉफ़ी शॉफ़ी लेने गए हैं। आप फील कर रहे होंगे कि बहुत सख्त मैं थका हुआ हूँ। रात को मैं कोई तकरीबन 2 से 2.5 घंटे में सोया हूँ। उससे एक नाइट पहले हम लॉस एंजलिस से अपनी फ़्लाइट लेके आए थे, तो वो भी रात को 2-3 बजे सोए। फिर सुबह जो है जल्दी उठ के हम गए थे, हेलीकॉप्टर वगैरह की राइड वगैरह ली थी जो आपने पिछले व्लॉग में देखा था। तो मुफ्ती साहब बग़ैर कॉफ़ी के आ रहे हैं। क्या हुआ? नो कैपेचिनो, नो एस्प्रेसो, नो लाटे। या सलाम, बैठ जाएं बस, फ्लाइट मिस हो जाएगी। वही मैं कह रहा, थोड़ा सा आगे जाना पड़ेगा। किधर आगे? बफलो। ये नयागरा फॉल्स के लिए रोज़ नोयर, मतलब आप जा रहे हैं ना एक खुली जगह पर, खुली फ़िज़ा में, तो खुशबू भी वैसी होनी चाहिए। आपकी हुडी का कलर चेक करें, अजीब क्या बात है मुफ्ती साहब। ओए होए होए होए, क्या बात। मुफ्ती साहब फंस गए हैं। मैंने कहा मुफ्ती साहब को आज नहीं आने दे रहे। आपने इनकार नहीं करना। अच्छा, हमारी ऑफर का। सर जी देखें, मेरी सीट है 8C, इनकी सीट है 21C। सर जी 21A वाली। अच्छा विंडो वाली। सर जी आपने 8 पर बैठना है। अच्छा जी, हम ये गुस्ताखी कर ही नहीं सकते कि आपके फ्रंट पर बैठ सकते। अभी आप पूरा जहाज खाली करवा देंगे। माशाल्लाह जहाज़ खाली है सारा। बैठ जाएं आप। बैठे ना। अच्छा भाई, बाहर रश हमने देख के सोचा कि जहाज़ जो है फारिग ही होगा, लेकिन यहाँ आके पता चला कि जहाज़ ही छोटा है। तो मुफ्ती साहब आगे बैठ गए, मैं यहाँ पर पीछे आ गया हूँ। बाहर मौसम माशाल्लाह लग रहा है कि थोड़ा सा ठंडा है इस तरफ। लेट्स सी, दुआ करते हैं खैर से पहुँचे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाह तवक्कलना अल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। मैं लगा हूँ सोने। शेख, जहाज आ गया आपका? जहाज़ मेरा नहीं आया मुफ्ती साहब, आप हमें छोड़ के चले गए। मैं आ रहा हूँ मैं आ रहा हूँ, बताता हूँ कहानी क्या है। ओके सलाम। मुफ्ती मैं इतना लेट हो गया कि मुफ्ती साहब ने कॉल कर ली। या सलाम को है, जहाज़ सारा फारिग हो गया, सफाई भी कर ली है, मैं बैठा रहा। ये देखें भाई सारा जहाज़ फारिग हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा ये भी मेरे इंतज़ार में खड़ी थी, इसने दरवाज़ा बंद कर लिया था तो मुझे ही ढूंढने आया। मुफ्ती साहब इससे चंगा नहीं किया। मैंने कहा था फर्स्ट क्लास में आए वो पहले आ जाती है। आप आगे बैठे थे ना, आप जल्दी पहुँचे हैं। पहले लैंड हुई है ना। हाँ आप पहले लैंड हुए, मैं सबसे आखिर में था ना। नहीं मैं उठ गया था, फिर वो आ गई मेरे पास, जो स्टाफ आया कि भाई ये कैमरा कौन सा है। तो कैमरे के फीचर जो है ना मुझसे पूछ रही थी, डिस्क्रिप्शन वगैरह। जब उसने पैसे देखे तो उसने कहा ओ इट्स टू एक्सपेंसिव। अब मैंने कहा मैं तो गिफ्ट तो नहीं दे सकता। हाँ बिल्कुल। तो भाइयों एंड बहनों, वेलकम बैक टू द व्लॉग। इस वक्त हम बफलो में हैं और पहली दफ़ा थोड़ी बहुत हमें सर्दी मिली है। और ये जो मैं मदीना से लाया था अपनी हुडी और ये शर्ट मैंने लास्ट टाइम यूके से ली थी, लास्ट टाइम नहीं उससे भी पहले पहनने का मौका मिला है। मुबारक हो मुफ्ती साहब, आपने भी माशाल्लाह ज़बरदस्त किस्म का जो है ना गर्म होने का प्रोग्राम बनाया हुआ है। ज़रूरी है बफलो में आने से पहले तो। अच्छा सुभान अल्लाह। तो भाई बड़ा खूबसूरत शहर है, ग्रीन शहर है और हर तरफ जो है माशाल्लाह नहरें ही नहरें हैं। मैं समझ छोटा सा गांव होगा लेकिन ऐसा नहीं है, माशाल्लाह बड़ा शहर है। हर चीज़ यहाँ पर आबादी शबादी भी है। तो अभी हम जा रहे हैं बॉर्डर की तरफ, नयागरा फॉल्स की तरफ। इंशाल्लाह वहाँ पर जाके फिर आपको सारी डिटेल वगैरह भी देंगे। दुनिया में
जो पानी से बिजली बनाई जाती है ना, कुदरती पानी, उसमें से नायग्रा फॉल का जो पानी गिरता है और उस तकरीबन 20वीं सदी से यहाँ पर इससे बिजली बनाई जा रही है। तो ये बस हम पहुँचने वाले हैं। कितना टाइम है मुफ्ती साहब? 2 मिनट। या सलाम, क्या बात है। ये इस वक्त हम पहुँच चुके हैं नायग्रा फॉल्स। बस अभी थोड़ा बहुत यहाँ पर एक्सप्लोर करेंगे इंशाल्लाह आप सबके साथ मिल के। ये कौन सी जगह थी इस तरफ? केव ऑफ द विंड के नाम से। केव ऑफ द विंड्स। इस तरफ हम जा रहे हैं, देखते हैं क्या हमें क्या देखने को मिलता है। माशाल्लाह यहाँ पर पहुँचे हैं तो बारिश जो है ना हल्की हल्की सी आ रही है, और ये जो मेरा कैमरा है ये वाटर प्रूफ नहीं है, तो हम ले ही लेते हैं। अपनी छतरियाँ लाए थे, हम मदीना से ही लाए थे, तो अहमद परफ्यूम वालों ने जो है ना वैसे ही एज अ गिफ्ट दे दी थी, तो मैं लाया 2 था। देखिए मैंने आपको शुरू से जहन में रखा हुआ था। अजीब। जी हाँ साहब। आइवा सर जी, कैमरे के लिए की थी, आपने अपने ऊपर रख ली। मुफ्ती साहब यू आर ग्रेट। आपने डबल जैकेट पहनी हुई है मेरी। जबल सर जी, आपने अंदर भी 2 पहनी हुई है। खुदा का खौफ करे। अच्छा, यहाँ पर हम आए हैं केव ऑफ द विंड, ऐसा ही है ना? ये सिर्फ वो जो है आबशार जो फॉल है जी जी, उसके बिल्कुल जहाँ पर वो गिरती है जी, वहाँ पर पहाड़ी से नीचे लेकर जाते हैं। ओके, जिंदाबाद। सीरियसली ये कनाडा है। अच्छा, सामने कनाडा है भाई। हम तो इस मरतबा कनाडा का वीज़ा लेके नहीं आए थे। ये तो अल्लाह भला करे कि मुफ्ती साहब का ससुराल यहाँ निकला, तो इसलिए हमारा ये विजिट बन गया अल्हम्दुलिल्लाह। दैट्स गुड। बल्कि मेरा भी बन गया। आप भी गैर हाजिर थे बहुत अरसे से। ये नहीं बता सकता। अच्छा। बहुत खूबसूरत मंजर है। इसको देखने के लिए जो है ना दुनिया भर से लोग आते हैं। तकरीबन यू नो कि अराउंड 30 मिलियन लोग आते हैं एक साल में। होए होए होए, ये देखें भाईजान, जिंदाबाद माशाल्लाह। आई थिंक उधर से जाना है हमें नीचे। जी जी, हाँ जी। तो हम हैं अमेरिका साइड पर। ये क्या है? ये कौन सा जानवर है? स्क्विरल, काली स्क्विरल। इसको क्या बोलते हैं? स्क्विरल। क्या बात है, अजीब बात है, भाग भी नहीं रही है। नहीं, साथ उसे पता है कि हम अजियत नहीं देंगे। हाँ, अजीब। यहाँ पर पानी बारिश आई है या उसका उड़ता है, क्या चक्कर है? नहीं, ये लगता है कि एसी की हवा जब चलती है ना तेज, हाँ, तो शायद उसकी मिस्ट यहाँ तक लेकर अच्छा, आती ये देखे ना होगी। सारा पानी यहाँ पर खुश्क नहीं हुआ अभी तक। वाह, सुभान अल्लाह। ये देखें, इसको बोलते हैं केव ऑफ द विंड्स, मतलब हवाओं की गार। सामने वो जो ये सारा कोना आप देख रहे हैं, यहाँ तक बोट्स आती हैं, जैसे कि ये नीचे है। अभी थोड़ी देर के बाद इंशाल्लाह हम भी जाने वाले हैं यहाँ पर। बहुत ही खूबसूरत मंजर है, सुभान अल्लाह। पानी आप देखें, जब आम तौर पर हम जाते हैं ना नहरी पानी को देखने के लिए, कि हम कहते हैं यार पानी इतना तेज़ नहीं है, लेकिन आप इसके ज़ोर यहाँ पर देख सकते हैं, कितना ज़ोर है पानी का। सारा साल सर्दी होती है? नहीं, ये अच्छा। अब तकरीबन 1 हफ्ता हुआ है कि थोड़ी सी सर्दी यहाँ पर ज़्यादा शुरू हुई है। ओके। ठंडक रहती है, मतलब ये क्योंकि पानी की वजह से हवा रहती है। जी, मौसम अच्छा रहता है, लेकिन सर्दी जब आती है तो बहुत शदीद सर्दी होती है। हम एक दफ़ा आए सर्दी के अंदर, तो इसका आधा हिस्सा फ्रीज था, पूरा तो नहीं था, लेकिन इतना पानी भी फ्रीज होना बहुत बात होती है। तो इसके जिस चलता पानी है ना, इतना तेज चलता पानी, तो इसके बाज़ जो हिस्सों के कोने थे ना, वो बिल्कुल फ्रीज हो जाते हैं सर्दियों के अंदर। अच्छा, सामने सारा कनाडा है? जी बिल्कुल, सारा का सारा तो कनाडा। भाई इस तरफ जो है हम खड़े हैं यूएसए में, और उस तरफ सारा कनाडा आप देख रहे हैं। अच्छा भाई, एकदम यहाँ पर खड़े खड़े जो है ना हवाएं चलना शुरू हो जाती हैं। सुभान अल्लाह। वैसे बड़ा एक हसीन इत्तेफाक है, और एक अल्लाह की कैसी कुदरत महसूस होती है ना। देखिए पानी की कितनी ताकत है, जिस तरह वो पानी गिर रहा है वहाँ से। बेशक। बोट को देखे ना किस तरह पानी के साथ मस्तियाँ कर रही है। हाँ, इसलिए यहाँ से अभी टर्न लेना है ना। हाँ, ये मेरा एक लिमिट होगी ना जहाँ हाँ, जा सकते हैं वो लोग। अच्छा भाई, इस एरिया में 3 फॉल्स गिरते हैं। ये जो नायग्रा की 3 आबशारें हैं, सबसे बड़ी आबशार वो है जहाँ पर इस वक्त हम मौजूद हैं, और इसको बोलते हैं कि हॉर्स शो, मतलब घोड़े का जूता कह लें या घोड़े का पाँव कह लें, या घोड़े की जो मतलब है कि जहाँ पर पाँव जिस तरह धंसता है ना, उसकी वजह है वो मैं आपको बतलाता हूँ। पहले आप ये खूबसूरत मंज़र देखें, जिस तरह पानी मौजें मारता हुआ आ रहा है, ऐसा फ़ील होता है जैसे कि आप किसी समंदर के होश में हों। तो बेसिकली पानी जो गिर रहा है ना नायग्रा फॉल्स, वो अमेरिका की तरफ से पानी सारा आ रहा है, ये जो आप सारा देख रहे हैं। अब ये अगर यहाँ से आप ये मंज़र देखें, अगर थोड़ा बहुत ये क्या कहते हैं, ये जो ऊपर पानी उड़ रहा है ये ना हो, तो आपको क्लियर नज़र और फील होगा, जिस तरह घोड़े का पाँव कहीं पर लगता है ना, वैसे ही ये सारी एक शक्ल बनी हुई है इस कोने के अंदर। तो इसलिए इसको जो है केव ऑफ विंड्स भी बोलते हैं, मतलब हवाओं की गार, क्योंकि जितनी भी हवाएं यहाँ से इस वादी से चल के आ रही हैं ना,
वो यहाँ आके जब टकराती हैं तो पानी ऊपर की तरफ, ये जो बादल वगैरह भी आपको नज़र आ रहे होंगे, इस तरह ऊपर की तरफ जब पानी की जो फुहार जाती है तो इसलिए इसको केव ऑफ द विंड्स भी बोला जाता है। और साथ में घोड़े का काब, मतलब घोड़े का जो है जूता कह लें या घोड़े का पाँव कह लें, क्योंकि ये शक्ल जो है कुदरती तौर पर वैसे बनी हुई है यहाँ इस एरिया में, तो इसलिए इसको ये नाम दिया गया। अच्छा भाई, मेरे सामने आप ये जो चीज़ देख रहे हैं ये है दुनिया का जो नेचुरल अजूबों में से एक अजूबा है, ठीक है। और इसी तरह मुफ्ती साहब का हमारे साथ आना ये भी इस ज़माने का आजकल जो है अजूबों में से एक अजूबा है। मुफ्ती साहब को जब भी कॉल करो, मुफ्ती साहब किधर हैं, कहते हैं निकाह पढ़ाने गया हूँ। निकाह पढ़ सर जी कुछ हमारे अड़ोस पड़ोस, आपके अड़ोस पड़ोस बहुत से लोग जो है उम्मीदवार बने फिर रहे हैं, उनका भी कुछ करें। बस उनका भी होने वाला है कुछ। अल्लाह पाक जो है जिनके आप निकाह पढ़ाते हैं, जिनके बाकी भी पढ़ाते हैं, सबको अल्लाह पाक खुशगवार ज़िंदगी जो है वो नसीब करे। आमीन आमीन। जिनके बच्चों की परेशानी है, रिश्तों की, अल्लाह पाक वो भी मुश्किलात आसान फरमाए। आमीन। यहाँ पर आई थिंक रहे कि सबसे बड़ा मसला ही ये रिश्तों वाला होता है ना। बिल्कुल बिल्कुल। मुफ्ती साहब, हमारा यहाँ कोई बंदोबस्त हो सकता है? अब आप ये मत कहना कि ये बात मैं अरबी में कहूँ। नहीं, हम गलत बात तो नहीं कर रहे ना सर जी। इतना हसीन मंजर है, बंदा ये बहाना बन जाएगा ना यहाँ पर बार बार आने का। बिल्कुल। क्या आप टालना चाहते हैं कि दोबारा ना आए इधर? अगर वो हो गया तो फिर तो आना बिल्कुल मुमकिन होगा। एक और चीज़ है, बड़ी ख़ास इन्फॉर्मेशन है यहाँ के हवाले से। ये अमेरिका का सबसे पहला जो है स्टेट पार्क है। 1885 में इसको स्टेट पार्क का दर्जा दिया गया था ताकि इसकी हिफाजत हो। और अगर आप यहाँ पर देखें तो आपको कोई होटल, कोई बिल्डिंग्स वगैरह नज़र नहीं आएंगी, माँ सिवाय छोटी सी यहाँ पर फैसिलिटी दी गई है ताकि रेस्टोरेंट वगैरह जो लोग खाना खाना चाहें, लेकिन बाकी सारी आपको यहाँ पे वाइल्ड लाइफ ही मिलेगी। यहाँ पर ये बतखें आप देख सकते हैं माशाल्लाह जिस तरह चहलकदमी कर रहे हैं। अच्छा, इनका वीज़ा होता है? बतखों का? नहीं नहीं, इनका नहीं है, ये इलीगल आए हुए हैं। इलीगल आए हुए हैं। अच्छा, जिंदाबाद। यहाँ से मंजर देखें आप, माशाल्लाह कितना खूबसूरत है। अच्छा भाई, हमने टिकट्स ले लिए हैं, कितने की है? $21 की जी। $21 की। ये नीचे हम जाएंगे बेस में जाने के लिए? जी, बेस में जाने के लिए। यहाँ से है ना, लेफ्ट? यस। ओके, इधर से हम जाएंगे भाई केव ऑफ द विंड्स, जहाँ पर मेन आबशारें गिर रही हैं ना, उसको देखने के लिए। यहाँ पर जो है जिस तरह पाकिस्तान में आप जाते हैं ना, आबशारों के लेफ़्ट राइट होटल बने हुए हैं, उनकी गंदगी सारी अंदर जा रही है। यहाँ पर बहुत फैक्ट्रीज़ होती थी जो कि अतराफ़ में थी, नयागरा की दोनों तरफ। तो उस वक़्त कुछ साइंसदानों ने ये मूवमेंट चलाई कि यहाँ पर ऐसा कोई भी काम नहीं होना चाहिए जिससे नयागरा की जो ब्यूटी है वो ख़राब हो। तो उसके बाद एक पब्लिक जो है वो निकली रोडों के ऊपर और उन्होंने मुजाहरे किए कि इन सारी फैक्ट्रियों को जो है बंद किया जाए। तो वो जो 3 साइंसदान थे उन्होंने आपस में पहले इब्तिदाई तौर पर मिल के उन लोगों से यहाँ की ज़मीनें ख़रीदी और ये मतलब आम आवाम ने भी इसमें हिस्सा लिया। तो जो प्राइवेट यहाँ पर फैक्ट्रीज़ वगैरह थी उन सब से ज़मीनें लेके परचेज़ करके फ्री कर दिया 1885 में। टेस्ला गाड़ी, ये भी अभी हमें यहाँ पर पता चला। हाँ। ये एक अच्छी इंफॉर्मेशन थी। जो इंजीनियर था, या उसका नाम था टेस्ला, जिसने यहाँ की पानी से बिजली बनाई। सबसे पहले बफलो को दी, फिर पूरे न्यूयॉर्क, और अब जो है यहाँ से जो बिजली बनती है नायग्रा फॉल्स के जो पानी गिरता है उससे, वो पूरे अमेरिका को जाती है। तो ये फिर एलन मास्क उसी के नाम पर ये टेस्ला गाड़ी मेरे ख्याल में इलेक्ट्रिसिटी जो शुरू हुई थी। बिल्कुल। जज़ाकल्लाह खैर। फिर निकाह की बुकिंग माशाल्लाह। वैसे अल्लाह आपको यार जज़ाए खैर दे। आमीन या रब। वल्लाह आप देख रहे हैं मुफ्ती साहब जो है यहाँ काल के ऊपर निकाह पढ़ाया नहीं है, लेकिन उनको टाइम जो है वो एडजस्ट किया है। जज़ाकल्लाह माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, बिस्मिल्लाह। ये भाईजान पहाड़ के नीचे जो है ना अमेरिकन फॉल है, अमेरिकन आबशार है, उसके नीचे ये टनल बनाई हुई है। लिफ्ट के साथ हम 30 सेकंड में नीचे पहुँचे हैं, तकरीबन 170 फीट्स। तो अब जो है जा रहे हैं आगे। क्या बात है। ओके, यहाँ पर हमें ये एक शावर देंगे। हाय, थैंक यू। थैंक यू। वैसे ये कस्टमर सर्विस अच्छी है। हाँ। ख्याल है उनको कि यार बंदे भीग जाएंगे पानी में, जी, तो बंदोबस्त करके दे रहे हैं। बीमार भी हो सकते हैं ना, सर्दी भी बहुत है ना। इसमें सर्दी से तो बचत नहीं होगी, लेकिन पानी से तो पानी से हो जाएगी। तो वाह तो भाई
सही पैक हो गया। ठीक है, बिल्कुल ज़बरदस्त। आई थिंक हमें माइक बंद करना पड़ेगा, इसी से बात करनी पड़ेगी डायरेक्ट। चले मिशन पर मुफ्ती साहब। बिल्कुल। कान वगैरह ढाँप लें यार, है ना। हाँ कान ढाँप लें। ये सारा रास्ता बनाया हुआ इन्होंने, पैदल चल के जाते हैं आबशार तक। वैसे अच्छा ऑर्गेनाइज किया हुआ चीज़ों को। जी हाँ, सुभान अल्लाह। ये देखें ऊपर से आबशार कैसे गिर रही है, और अल्लाहु अकबर, बड़ा खूबसूरत मंज़र है माशाल्लाह। तो यहाँ से हम नीचे चलेंगे। सीढ़ियाँ बड़ी ख़तरनाक नहीं है यार, बहुत ज़बरदस्त किधर है, ख़तरनाक सीढ़ियाँ यार। बिस्मिल्लाह, लेट्स गो। ये देख, एक गलत कदम सीधा आप नियाग्रा फॉल के अंदर। बिल्कुल। आप देखें इन्होंने इन्वायरमेंट के लिए यहाँ पर हर चीज़ जो है ना लकड़ी की रखी हुई है। छतरी हमने खोल ली है क्योंकि यहाँ पर पानी जो है ना बहुत ज़्यादा आ रहा है, ताकि कैमरा जो है हमारा उससे ख़राब ना हो। ये देख रहे हैं पानी आप, ओए होए होए होए, सुभान अल्लाह, कमाल है हजरत। मज़ा आया ना। यल्ला, ओए होए होए, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, क्या बात है, जिंदाबाद, अल्लाहु अकबर। ख्याल ख्याल, जूते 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 जूते, शूज, वो तंग करेंगे बहुत। ये देखें ना पानी किस तरह आ रहा है यहाँ पर, सुभान अल्लाह। यहाँ पर रुक नहीं सकते। ओए होए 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 होए, शुक्र है ये छतरी थी हमारे पास। हाँ मुफ्ती साहब, शुक्र है छतरी थी हमारे पास। शुक्र है यार। नहीं तो यहाँ पर नहा लिया होता अभी। अच्छा उधर भी नहाना है ऊपर, है? ओए ओए ओए, हाँ हाँ, आ जाए। अच्छा भाईजान, हम अभी नीचे थे जहाँ पर हम सही तरह से नहलाए हैं। मुफ्ती साहब पूछ रहे थे कि इससे ज़ोहर का वज़ू हो गया है, तो जवाब क्या मिला था आपको? इससे गुस्ल भी होता है। भाईजान हमारा तो पूरा गुस्ल हो गया, मुफ्ती साहब वज़ू का सोच रहे थे। तो बड़ा ही खूबसूरत बनाया हुआ है। अगर आप देखें अमेरिकन साइड पे आपको कोई भी बिल्डिंग या कुछ भी नहीं मिलेगा, इन्होंने टोटली इसको जो है ना फ्री रखा हुआ है। कैनेडियन साइड पे वहाँ पर मतलब कुछ बहुत जो है पार्क वगैरह बने हुए हैं, और कुछ नीचे भी बिल्डिंग्स बनी हुई हैं। आई थिंक ये सारे ऑफिसेज़ हैं, लेकिन ऊपर शहर जो है इनका बहुत नज़दीक है, जहाँ पर आपको बहुत सी मतलब शेराटन है, उधर मैरियोट होटल है, और भी बहुत से होटल जो है यहाँ पर बने हुए हैं। तो आई थिंक आप उन होटलों में रह सकते हैं। अमेरिकन साइड पे जो होटल है ना थोड़े दूर हैं, वो अगर आप देख सकें वहाँ पर। तो भाईजान ये आप देख रहे हैं निकोला टेस्ला, इसने मुराकबे में है वो कि किस तरह जो है यहाँ पर बिजली बनाई जाए उसी के बारे में सोच रहा है। ये है भाई, इसने उनका जो है यहाँ पर मुजस्मा भी लगाया हुआ है, और टेस्ला की जो गाड़ियाँ हैं वो इसी के नाम पर, क्योंकि इसने जो है फ़र्स्ट टाइम जो क्लियर एनर्जी थी इसने बनाई थी, वो नियाग्रा फॉल का जो पानी जिस तरह गिरता है उससे बिजली बनाई थी इस बंदे ने। आप देख 1856 से 1943 तक ये बंदा था। 1899 में आई थिंक शायद बिजली का पहला घर बना था। ये आप यहाँ पर देख सकते हैं जी। इस वक्त हम आए हुए हैं जहाँ पर आप बोट पर बैठते हैं, वहाँ से आप ये खूबसूरत मनाज़र देख रहे हैं नियाग्रा फॉल्स के। एक बहुत अहम सवाल है कि इसका नियाग्रा नाम क्यों है। बेसिकली मैं आपको अपनी एक रिसर्च बता रहा हूँ। इसको नियाग्रा इसलिए बोलते हैं कि कुछ दो बड़ों में इख्तिलाफ हो गया। एक ने कहा गिरा, दूसरे ने कहा कि नहीं गिरा। दो बंदे जा रहे थे ना नियाग्रा फॉल्स देखने के लिए, तो पीछे खड़े थे दो, और उन्होंने कहा ये गिरेगा, उसने कहा नहीं गिरेगा। तो इसलिए इसका नाम रखा गया नियाग्रा। तो नहीं गिरा, वो बंदा नहीं गिरा था, बच गया। भाईजान ये जो है पश्तो हमारी थी,
असल पश्तो ये है यहाँ की कि इसका नाम किस लिए रखा गया सर नयागरा? यहाँ पर जो ट्राइबल लोग रहते थे, पुराने जी, जो पुराने रिहायशी ज़माने लोग में। थे, तो उनकी अपनी ज़ुबान के अंदर इस जगह का नाम ओनगेरिया था, ओनगेरिया, जिससे अच्छा। उन लोगों ने अक्स मतलब जैसा निकाला, जी, लफ्ज़ जी, जी। निकाला हाँ, हाँ। नयागरा। नयागरा। और जो हिस्टोरियंस हैं, मौरिखीन हैं, वो ये लोग जी। कहते हैं कि उसका लफ्ज़ का मतलब था जिस तरह थंडर होता है, जी, जी, आवाज़ जी, जी, होती जी। है, बिजली की गरज होती है। JF-17 थंडर है हमारा पाकिस्तान, उसकी जो आवाज़ होती है बेसिकली पानी के जो गिरने की आवाज़ है, उसकी वजह से इसको नयागरा बोला जाता है उनकी ज़बानों में जो पहले ज़माने में यहाँ पर रहते थे। बाय द वे अभी मैं ऑनलाइन चेक कर रहा था, इसको 12,000 साल हो गए, 12,000 साल हो गए नयागरा फॉल्स को। तो चलते हैं अभी बोट के अंदर। कितने की टिकट मिली है यहाँ की सर? 28 कुछ की, $28 पर पर्सन। जी। गुड। $28 जो है यहाँ पर आने का है और $22 था वो जो हम नीचे गए थे जहाँ पर हमने गुसल किया नहीं है, लेकिन जहाँ पे गुसल हो सकता है। केव ऑफ विंड्स, यस। ये जो आप देख रहे हैं ये बेसिकली ट्रैफिक कनाडा और USA जा रही है। USA इस तरफ है, ठीक है, और कनाडा ये इस तरफ है। और ये आप पानी देखें कितना यहाँ पर सुकून से जा रहा है। और अगर आप ऊपर जाते हैं वहाँ तो बड़ा ही ख़तरनाक हो। अल्लाह अकबर, यहीं इतना नीचे हमने जाना है। बोट पे ये बोट हमारी खड़ी है, इसको पकड़ लें इससे पहले कि चली जाए। 30 मिनट और लेट हो जाएंगे ना। बिल्कुल दौड़ें फिर, चलती रहेगी। वो बहुत नीचे है यार। अल्लाह अकबर, अच्छा है। चलें चलें सर, दौड़ लगाते हैं। बिस्मिल्लाह, चल बिस्मिल्लाह। सामने रेनबो जो ब्रिज है उसके ऊपर आपको झंडे नज़र आएंगे दो, एक अमेरिका का एक कनाडा का। ये परिंदा जो है ना उधर से आया, कनाडा से आया है, इसने वीज़ा नहीं लिया था। तो देख वापस जा रहा है। चला, अच्छा नहीं, फिर आ गया। ये असल में सिक्योरिटी वाला को चकमा दे रहा है ना। ये गया क्या कर रहा है यार, ये पेट्रोलिंग तो नहीं कर रहा इधर। हाँ बिल्कुल। तो भाई हमारी बोट आ गई है यहाँ पर। मुफ्ती साहब यहाँ पर, हम सब इमाम साहब के पीछे खड़ी है पूरी जमात। इमाम साहब सबसे आगे हैं माशाल्लाह, जिंदाबाद। क्या बात है कैप्टन की। कैप्टन साहब भाई शिप चलाओ साथ, ये दे। अच्छा ये कुछ बंदे आए, अब हम जाएंगे। आ जाओ भाई। من فين السلام عليكم كيف حالك طيب الله يسعدك ما شاء الله देखें शेख साहब अरबी में भी ये जो है ना हमें तरकीब कर रहे हैं। बिस्मिल्लाह, विल गो राइट और लेफ्ट, राइट। ओके, गो अप। क्या सूरत हाल है? बेहतरीन सूरत हाल है जी, बिल्कुल। कमांड संभाल लिया आपने? बिल्कुल कमांड, बिल्कुल। बिस्मिल्लाह, जिंदाबाद, माशाल्लाह। ओए खैर। तो भाई इस वक्त बोट चल पड़ी है माशाल्लाह, तबारक। बड़ी स्पीड भी है, काफ़ी स्पीड है ना। या सलाम, ये अगर अब आप देखें ना व्यू, कितना खूबसूरत व्यू है सारे, माशाल्लाह। या सलाम। मज़ा आ गया यार, क्या बात है। या सलाम, लाइफ टाइम एक्सपीरियंस लाजिम करना चाहिए। जो भी अमेरिका तक, न्यूयॉर्क तक आ रहा है ना, तो 50 मिनट की फ़्लाइट है जस्ट न्यूयॉर्क से यहाँ तक। ये देखें भाईजान, नहला दिया इसने। ओए होए। ये आप देखें सारी आवाम यहाँ पर एक्सपीरियंस करने आई हुई है। बड़ा कमाल का एक माहौल है माशाल्लाह तबारक रहमान। हम पहले यहाँ पर आए हुए थे, ये जो आप सामने देख रहे हैं जगह नीचे। अल्लाह अकबर, जी, जहाँ पर गुसल हुआ था, ऐसे ही है। अल्लाह अकबर, बहुत बड़ा है यार। ये तो देखने में छोटा लगता है लेकिन बहुत बड़ी चीज़ है यार। ठंडा बर्फीला पानी है, उसके अंदर ये परिंदे आप देखें, सुभान अल्लाह, किस तरह एंजॉय कर रहे हैं। अल्लाह अकबर, ये देख रहे हैं आप, क्या कमाल का माहौल है, ज़बरदस्त। वैसे हजरत आपका ज़बरदस्त जो है ना मेरी भी ज़बान पे चढ़ चुका है, ज़बरदस्त। ज़रा एक दफ़ा बोलेंगे ये वाला, या सलाम। क्या आई डोंट नो। अमेरिका में किसी से भी कोई बात करे ना, आई डोंट नो, पहले तो क्या कह रहे हैं, बाद में पता चला कहते हैं कि मुझे नहीं पता। डू यू नो? Maybe. जिंदाबाद, या सलाम।
अच्छा ये जो है ना पुराने ज़माने की जो फैक्ट्रियाँ थी ना इसके ऊपर नयागरा के ऊपर ये है, ये देख रहे हैं आप, ये अभी भी नीचे कुछ आसार मौजूद हैं उसके, जस्ट फॉर तारीख के लिए रखा गया है इसको। ये होटल्स वगैरह हुआ करते थे जो कि अफसोस के साथ आजकल अगर पाकिस्तान आप जाते हैं कागार नरान तो आपको यही सीन देखने को मिलता है। बड़ी सख्त किस्म की मौजें हैं यहाँ पर। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। ये देखें भाईजान, क्या बात है, क्या बात है। ये है भाई अल्लाह पाक की कुदरत। आप देखें ये जो परिंदे किस तरह यहाँ पर इन मौजों के अंदर अपनी जो है ना वो देखें ना तैर रहे हैं इसके अंदर। सुभान अल्लाह, शफाफ पानी है, बड़ा ही कमाल और ख़ूबसूरत का मंजर है माशाअल्लाह। मुफ्ती साहब एंजॉय द लाइफ, अल्हम्दुलिल्लाह या रब्बी लकल हम्दु व शुक्र। अल्लाह पाक आप सबकी मुश्किलात आसान फरमाए। माशाअल्लाह हमारे जो भाई हैं इस वक्त मुश्किल हालात में, फ़लस्तीन, लुबनान, सब के लिए अल्लाह आगे नहीं जा रहा, एक जगह पर खड़ा है, मौजें इतनी तेज है नीचे की जिसकी वजह से ये सारा हिस्सोले खा रहा है। क्या खूबसूरत मनाज़िर है यार। या सलाम, या सलाम, क्या बात है, क्या बात है। आपने टर्न कर लिया है। हवा बड़ी तेज नहीं है, हवा बहुत तेज है। वो कहते हैं रुलते गए लेकिन दस बड़ी आई है। अब आप देखें ना उनको लेके जा रहे हैं। ओके, अब यहाँ हम बैक से खड़े होके अच्छी तरह देख सकेंगे क्या हो रहा है। सुभान, ये देखें ना किस तरह रैम्बो बना हुआ है। अल्लाह, रैम्बो ब्रिज एंड रैम्बो, ये देखें आपको नजर आ रहा है यहाँ पर। See you, brother. My smoke. Salam alaikum. Walaikum assalam. What's your name? Dexter. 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 It was nice drive. Nice drive. You had Yeah. a good time? Yeah. That's beautiful, man. Yes, We want you are beautiful, You're man. always welcome here. Thank you so much. Jamila. Jamila. Yeah. You say shukran Jamila. Shukran Jamila. Shukran Jazila. Shukran Jazila. Yeah. जी भाई वेलकम बैक। अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से हम पहुंच गए थे लेकिन बहुत सख्त सर्दी थी। अभी आए हैं, कपड़े वगैरह चेंज किए हैं। हमारे साथ हैं मोहतरम फ़ारूक साहब, जज़ाकुमुल्लाह खैर मेज़बानी के लिए। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया आपका। और मुफ्ती साहब माशाल्लाह आज आपने एक टिकट में 3 शो करा दिए। सुबह वहाँ से आए, आपकी तोप जो है काली थी, फिर आपने ब्राउन पहनी, अब आपने जो है ना नीले कलर की पहन ली। क्या बात है, जिंदाबाद। तो हम जा रहे हैं यहाँ पर बफलो में मस्जिद ज़करिया है, वहाँ पर मगरिब की नमाज़ पढ़ने के लिए। एज़ वेल यहाँ पर एक मदरसा है दारुल उलूम। कितना पुराना होगा हज़रत? ये 1985 से है मेरा ख्याल। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। ये सामने ही है बिल्कुल, ये मदरसा है 1985 से। वहाँ पर कुछ हमारे दोस्त हैं जो कि कनाडा से आ रहे हैं, तो उनसे इत्तेफाक यही हुआ था कि मगरिब की नमाज़ हम मस्जिद ज़करिया में पढ़ेंगे, वहीं पे इंशाल्लाह उनसे मुलाकात होगी। तो ज़रा बफलो शहर को इंशाल्लाह कल एक्सप्लोर ज़्यादा करेंगे, आज जो है वो सख्त थक गए। थके हैं मुफ्ती साहब? Maybe. I don't know. माशाल्लाह। ये सारा पुराना शहर है हज़रत? जी, ये पुराना। यहाँ पर मुसलमान आबादी कितनी होगी? अब तो माशाल्लाह बहुत है। अच्छा, काफ़ी यहाँ मस्जिदें 25-30 से ज़्यादा माशाल्लाह तबारक अल्लाह। और ये इस तरह मदरसा एक किया या और भी हैं? मदरसे भी अब बहुत सारे माशाल्लाह, बन गए। ये सबसे पुराना है जो दारुल उलूम है। माशाल्लाह। में आपको एक स्ट्रीट नजर आएगी जिसमें मुसलमानों के नाम से है, मदीना स्ट्रीट के। अल्लाह अकबर। अच्छा, जी जी, आपको नजर भी आएगा कि ऑफिशियल स्ट्रीट का नाम चेंज हुआ हुआ है माशाल्लाह। जिसमें वो है। इंशाल्लाह देखो, ये शहर मुझे बड़ा पसंद आया, खूबसूरत शहर है, ग्रीन भी है माशाल्लाह। दूसरा जो रिवर जो है माशाल्लाह हर वक्त चल रही है। हम बहस कर रहे थे सुबह कि नयागरा जो है, इसका नाम नयागरा क्यों रखा गया था? इट वाज, नहीं गिरा था, कोई गिरना था, नहीं गिरा। और नहीं गिरा ना। ये मदीना स्ट्रीट। अल्लाह किधर गए?
अच्छा पहले ये स्वीट एवेन्यू था। अच्छा इसको बाद में इसको नया नाम चूंकि मुसलमानों ने जी। यहाँ आगे ज़करिया मस्जिद है और जी। मुसलमान ज़्यादा आ गए, तो फिर सिटी ने हमारे लोगों की रिक्वेस्ट पे जी इसका नाम चेंज किया, माशाअल्लाह। मदनिया या मदीना मदीना। मदीना। उस स्ट्रीट को इंशाल्लाह कल जो है तफसील से एक्सप्लोर करेंगे। आज क्योंकि जल्दी में है, नमाज में से अजान में से शायद 10 मिनट रह गए। गलियाँ 99% मुसलमान हैं। ये सारे ये घर सारे गलियाँ, सारे माशाअल्लाह घर ज़्यादातर बहुत अच्छी मुसलमान बात है हैं। माशाअल्लाह, अल्लाह बरकत दे। हाँ ये देखें ना, वो बच्चे भी आ रहे हैं जिस तरह माशाअल्लाह, और औरतें भी कुछ जो गुजर रही हैं वो बाकायदा पूरे हिजाब में माशाअल्लाह यहाँ पर माशाअल्लाह तबारक रहमान। ये अच्छा पहले चर्च हुआ करता था, जी जी। ज़करिया मस्जिद, देख रहे हैं मस्जिद ज़करिया माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अब अल्लाह पाक का नाम जो है वहदहु ला शरीक लहू यहाँ पर लिया जा रहा है, सुभान अल्लाह। पहले जो है यहाँ पर सलीब लगी हुई होती थी, अब आप देखें सुभान अल्लाह ऊपर अल्लाह अज़्ज़ा वजल के जो अस्मा अल्लाह अल हुस्ना है वो लिखे हुए हैं। अल क़य्यूम अल क़ाबिद यहाँ से नज़र आ रहा है, सुभान अल्लाह। तो चलते हैं मस्जिद के अंदर। बिस्मिल्लाह तवक्कलना अला अल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। जी उसके ऊपर जो डोम है, गुंबद जी जी है ऊपर, जी ये फाइबर ग्लास का है, ये पाकिस्तान से बनकर आया था पीसेस सुभान में, और अल्लाह। उसको यहाँ पर जोड़कर इसके अल्लाह ऊपर अकबर। लगाया ये जो अस्मा अल्लाह हुस्ना लिखे हुए हैं, यानी उसके ऊपर जो ऊपर, हाँ, हाँ। डोम बना है। पुराना था ना, अच्छा यूं गिरा था उस घर के ऊपर। सुभान अल्लाह। वेलकम बैक टू द व्लॉग। कल रात को बहुत से उलमा किराम का यहाँ पर प्रोग्राम था, जिस पर आपको पता है कि हर जगह का आपको हिसाब किताब रखना पड़ता है, तो वहाँ भी लोग नहीं बना सके। अच्छी मजलिस हुई बफलो के माशाल्लाह, जो उलमा किराम हैं उनके साथ, और बाद में फ़रूक साहब के घर दावत भी थी, अल्लाह इनको सलामत रखे। तो आज का व्लॉग जो कि कल का था यहाँ तक ख़त्म करते हैं। आप सबसे गुजारिश है दुआओं की, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें फॉर मोर वीडियोस। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। इंशाल्लाह अगले व्लॉग में हम थोड़ा बहुत बफलो सिटी को एक्सप्लोर करेंगे और फिर जो है निकलेंगे अपना शिकागो के लिए इंशाल्लाह।